टीवी के इस एक्टर ने रचाई गुपचुप दूसरी शादी। जियो टीवी इंडस्ट्री हो या बॉलीवुड इंडस्ट्री, कई एक्टर एक्ट्रेसेस ने सीक्रेटली मैरिज कर लोगों को चौंका दिया। वहीं अब इस लिस्ट में इश्क में मरजावां फिल्म एक्टर विनीत रैना का नाम भी जुड़ चुका है। जी हाँ, विनीत ने अपनी शादी की भनक किसी को नहीं लगने दी। विनीत रैना ने मुंबई से दूर हिमाचल प्रदेश में बेहद ही धूमधाम से शादी रचाई है, जिसकी तस्वीरें और वीडियोस अब जाकर सामने आई। विनीत की इस शादी का खुलासा तब हुआ जब ये वीडियो श्वेता तिवारी ने शेयर किए। इस दौरान एक्ट्रेस ने दूल्हे विनीत रैना की दुल्हन का चेहरा भी रिवील किया। दरअसल विनीत अपनी पर्सनल लाइफ को सीक्रेट ही रखते हैं और इसका अंदाजा उनकी शादी से मिल ही चुका है। विनीत ने अपने करीबी लोगों के बीच अपनी गर्लफ्रेंड अपेक्षा संग शादी रचाई है, जो पेशे से एक नर्स है। ये शादी हिमाचल प्रदेश की वादियों में 27 नवंबर को हुई है। विनीत ने अपने इंस्टाग्राम की स्टोरी पर शादी के माहौल वाली कुछ वीडियोस और तस्वीरें भी शेयर की। श्वेता तिवारी ने भी अपने इंस्टा स्टोरी पर दूल्हा दुल्हन का एक वीडियो शेयर किया, जिसमें दोनों स्टेज पर खड़े हुए नजर आ रहे हैं। ये वीडियो वरमाला के समय का है, जिसमें कपल कैमरे की ओर देखकर स्माइल दे रहे हैं, पोज दे रहे हैं। इस वीडियो में पहली बार विनीत रैना की लेडी लव की झलक भी देखने को मिल रही है। इन तस्वीरों में विनीत रैना गोल्डन कलर की शेरवानी में काफी हैंडसम लग रहे हैं और इसी के साथ उनकी वाइफ अपेक्षा भी लाल कलर के ब्राइडल जोड़े में काफी सुंदर लग रही हैं। आपको बता दें कि विनीत की दूसरी शादी है। विनीत रैना की पहली शादी टेलीविजन एक्ट्रेस तनुश्री कौशल से हुई थी। दोनों ने 2009 में शादी की थी, लेकिन ये शादी ज्यादा वक्त तक नहीं चली और साल 2011 में दोनों अलग हो गए। बात करें विनीत की, तो विनीत रैना टीवी के कई सीरियल्स का हिस्सा रह चुके हैं, जिसमें इश्क में मरजावां, माई लॉस्ट होम, हर घर कुछ कहता है, कसक, परदेश में है मेरा दिल, तू आशिकी, बेगुसराय, ये है मोहब्बते, पुनर्विवाह, अली बाबा जैसे कई शो शामिल है। विनीत ने कई शोज में नेगेटिव रोल से अच्छा खासा दाम कमाया है। खैर, इस वक्त विनीत अपनी शादी को लेकर काफी ज्यादा लाइमलाइट में है। उनके फैंस और तमाम टीवी स्टार्स उन्हें खूब बधाइयां दे रहे हैं और कामना कर रहे हैं कि जिंदगी की ये नई शुरुआत उनकी ढेरों खुशियों से भरी रहे।